ونستعينك يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا عالم السر والهمم يا خالق اللوح والقلم يا رب البيت والحرم الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني التجلي التام والمجلى الأتم مالك الحدوث سلطان القدم أبي الأقول والنفوس والبشر وهو علة الإلل أبي القاسم محمد وعلى ابن أمه ووارث علمه وخليفته سيد الأولياء والوصيين أمير المؤمنين وعلى السيدة المعصومة الجليلة التي هي جوهرة القدس من الكنز الخفي بدت فابدت تاليات الأحرف أم أئمة الغر بل أم أبيها سيما بقية الله العظم في الأرضين روحي له الفدا وارواه العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صلاة محمد وآل محمد وعجل فرجه آپ سے گزارش ہے ایک مرتبہ مرحومین گردے جی صاحبان کے جو مرحومین ہیں خصوصاً مخدوم مرحوم کہ اس عالِ ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ توحید کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم بحق زهرا وابيها وبعلها وبنيها اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا منهم المخصوصين والمخصوصات بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين صلوات ومحمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ايام ہے سیدہ پاک کے اور خداوند عظیم توفیق دے کہ ہمیں ان مجالس کے نتیجے میں مقام سیدہ اور عظمت سیدہ کا اندازہ ہو سکے یہ بہت ضروری ہے پہچان اور معرفت خصوصیت کے ساتھ غیبت کے دنوں میں آپ کو معصوم نے یہ حکم دیا ہے کہ خداوند عظیم سے معرفت کو طلب کریے خدا کی معرفت رسول کی معرفت اور حجت الہی کی معرفت خدا کی معرفت ہمیں یہ دعا مانگنے کا حکم دیا گیا ہے معصوم کے ذریعہ سے روایت بھی صحیح ہے کہ آپ معرفت خدا سے طلب کریں اس لیے کہ آپ کا مقام و مرتبہ جو بھی بڑھنا ہے عبادت بھی حتیٰ اگر قبول ہونی ہے تو معرفت کے ذریعہ سے ہے جتنی معرفت ہوگی عبادت کا درجہ اتنا ہی بلند ہوتا ہے بے معرفت عبادت ذرہ برابر بھی ارزش نہیں رکھتی ہے ذرہ برابر بھی اثر نہیں رکھتی ہے اگر معرفت نہ ہو لہذا معرفت بہت ضروری ہے اور معرفت کے لحاظ سے مشکل ترین مرحلہ ہمارے لیے سیدہ کے مقام کی معرفت ہے یہ بات یقین رکھیں کہ جس طرح سے حجت الہی خداوند عظیم نے آئمہ کو قرار دیا ہے اسی طرح سے حجت الہی وجود سیدہ بھی قرار دیا ہے خداوند عظیم اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا علی اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج یہ 14 ہستیاں خداوند عظیم نے کائنات میں
इसलिए भेजी हैं ताकि लोग हिदायत पा सकें, लोग खुदा का कुर्ब हासिल कर सकें। इन 14 हस्तियों को खुदा ने इसलिए भेजा है, और इन 14 हस्तियों में से मकाम सैयदा तीसरा है, खुदा वंद अजीम ने करार दिया। ये अजमत है, और मुश्किल इस लिहाज से कि पाक पैगंबर को पहचानना हो, मौला को पहचानना हो, आइम्मा को पहचानना हो, उनके पास एक मनसब इलाही है, ज़ाहिरी मनसब, नबुव्वत है, रिसालत है, इमामत है। आप अगर इमामत की खसूसियात को जान लें, आपको आइम्मा का मारफत किसी हद तक एक मारफत हो जाएगी कि इमाम कैसा होना चाहिए, कैसी शख्सियत होनी चाहिए, आपको इमाम की मारफत हो जाएगी। पाक पैगंबर रिसालत को पहचान लिया, मकाम रिसालत को जान लिया, रसूल खुदा की अजमतों का एहसास हो जाता है। लेकिन सैयदा ताहिरा इन में से वो हस्ती है कि जो न नबी व इमाम है और न रसूल है, उसके बावजूद खुदा वंद अजीम ने उनको बराबर करार दिया है इन हस्तियों के। सबसे मुश्किल यही समझना है कि वो कौन सी अजमतें हैं वजूद सैयदा में, कि खुदावंद अजीम जब भी जिक्र करता है पैगंबर अली और हसन हुसैन का, वहाँ पर सैयदा का जिक्र ज़रूर करता है खुदावंद अजीम। हर मरहले में, हर जगह पर सैयदा शरीक नज़र आती है, बल्कि बहुत से मकामात में सैयदा अफजल नज़र आती है। बाकी मासूम मौला अमीर और पाक पैगंबर को छोड़कर बाकी मासूमीन की नस्बत सैयदा का मकाम अफजल नज़र आता है बहुत से मराहिल में, जहाँ पे खुदा ने पाक इस हस्ती का ज़िक्र किया है हमारे लिए। लिहाजा हमें समझना थोड़ा मुश्किल है। एक दुआ है, आपने सुनी होगी, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका बिहक़ फ़ातिमा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदा फ़ीहा। खुदाया तुझे वास्ता है, मैं सवाल करता हूँ तुझसे, वास्ता है तुझे पाक पैगंबर का और बीबी पाक का नाम लिया है और बाकी किसी हस्ती का नाम नहीं लिया है। फातिमा का वास्ता है, उनके बाप का वास्ता है, उनके शौहर का वास्ता है और उनके बेटों का वास्ता है। वस्सिरिल मुस्तौदा फ़ीहा, और उस राज का वास्ता है जो सैयदा के वजूद में करार दिया है खुदावंद अज़ीम ने। ये वो अजमतें हैं कि आप दुआ भी करते हैं। ये दुआ कोई बाकायदा रिवायत नहीं है, इसको ये ना समझें कि ये रिवायत के तौर पे किसी किताब हदीसी में मिल जाएगी, नहीं ऐसा नहीं है। अल्लामा नजफ़ी मरशी मरहूम सैयद शहाबुद्दीन हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा, उन्होंने अपने वसीयत नामा में लिखा है कि हज़रत ने, यानी इमाम ज़माना रूही लहुल फ़िदा, सलावत पढ़िए मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फ़रज, के हज़रत ने ये इरशाद फरमाया है कि अपनी दुआओं को इस तरह से मांगा करो बारगाह खुदा में। लिहाजा इसको बकायदा रिवायत तो नहीं कह सकते, चूँकि उन्होंने अपने तौर पर बयान किया है, किसी हदीस की किताब में भी नहीं है, लेकिन वास्ता बहर कैफ हज़रत ही के ज़रिया से ये पहुँचा है ये जुमला कि मौला ने यह इरशाद फरमाया है कि आप अपनी दुआओं को बारगाह खुदा में जब पेश करते हैं तो इस तरह से पेश करें, खुदा रद्द नहीं करेगा आपकी दुआओं को। वास्ता है सैयदा का, नाम है सिर्फ़ सैयदा का, और बाकी सिर्फ़ और सिर्फ सैयदा के रिश्तेदार हैं। अजीब बात यह है कि खुदा ने तारुफ भी जब कराया हदीस किसा में, तो यही तरीका इख्तियार किया है कि हदीस किसा में खुदा वंद अजीम से जब जिब्राइल ने पूछा है वमन तातल किसा, या रब वमन तातल किसा, खुदाया ये किसा के नीचे कौन है, तो खुदा भी फरमाता है हम फातिमा व अबू हा व बालो हा व मनू हा, नाम बताया है सिर्फ़ एक हस्ती का, बाकी सब के सब नाम बड़े बाबरकत थे, फख्र था कायनात में हर एक नाम, और बाबरकत था हर एक नाम का इनात में। खुदावंद अजीम ने इस तरह से तारुफ नहीं करवाया कि ये पैगंबर अकरम है और उनकी बेटी है, उनके बेटे हैं और उनका भाई है, इस तरह से तारुफ नहीं करवाया है। खुदावंद अजीम ने तारुफ करवाया है तो नाम सैयदा के साथ करवाया है, और एक ही नाम लिया है, और बाकी जो बयान किए हैं वो सब के सब फातिमा के रिश्तेदार बयान किए हैं। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फ़रजहु। कोई राज तो है, कोई अजमत तो है जो हर किसी के लिए काबिल फ़हम नहीं है वजूद सैयदा में, कि खुदा भी अगर तारुफ़ करवाता है तो नाम सैयदा के साथ,
बाकी मैं कहा करता हूँ कि आप आए तत्हीर में भी मरकजियत सैयदा के वजूद को हासिल थी, मुबाहिला में भी, ये दोनों बिल्कुल मुशाबे वाक़ियात हैं। खुदा बंद अज़ीम ने ख़ास बंदोबस्त किया है आले मोहम्मद की पहचान के लिए। आए तत्हीर नाजिल की, मरकज़ व महवर वजूद सैयदा है, आगे पाक पैगम्बर हैं, पुश्त पैगम्बर पर बीबी पाक हैं और पुश्त बीबी पाक पे मौला अमीर हैं, शहजादे दोनों गोद में हैं। ये आए तत्हीर जब नाजिल हुई और आपने चादर के नीचे ले लिया इन हस्तियों को, तो वहाँ पे ये बात की खुदा बंद अज़ीम से, अल्लाहुम्मा हा उलाए अहल बैती, खुदाया ये अहल बैत पैगम्बर हैं। मुबाहिला में यही हस्तियाँ इसी तरतीब से घर से बाहर आ जाती हैं। ये घर के अंदर हुआ, एक दो बीवियों ने देखा और किसी ने नहीं देखा कि अहल बैत पैगम्बर कौन है। मुबाहिला में ये बंदोबस्त हुआ कि यही हस्तियाँ, कुरान की आयत नाजिल हो गई कि मुबाहिला करिए मेरे नबी, ये नसारा मानते नहीं आपकी रिसालत को, आप मुबाहिला करिए, मुबाहिला के लिए दावत दीजिए इन इन अफराद को, बेटों को, जानों को, अपनी औरतों को दावत दीजिए और ले जाइए मुबाहिला में। अब सही मुस्लिम की ये रिवायत है कि सुबह हुई तो सब मुंतज़िर थे, असहाब भी सब के सब घरों से बाहर, कुफार भी सब के सब घरों से बाहर। एक अजीब मंजर था, तारीख़ नबुव्वत में 6000 साल तारीख़ नबुव्वत में दो वाक़या पैगंबर की ज़िंदगी में ऐसे हुए हैं जो किसी नबी के दौर में नहीं हुए हैं। एक अपनी नबुव्वत के साबित करने के लिए मुबाहिला करना पैगंबर का, दूसरा अपने जानशीन का ऐलान करने के लिए गदीर बर्पा करना पैगंबर का। या अली या अली, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फर्ज। न किसी नबी ने अपनी अहले बैत की पहचान के लिए मुबाहिला किया और न ही किसी नबी ने अपने जानशीन के ऐलान के लिए उम्मत को जमा करके ऐलान फरमाया। ये दो वाक़या सिर्फ और सिर्फ पाक पैगंबर की नबुव्वत में पेश आए हैं। लिहाजा लेकर के जब बाहर आया, सही मुस्लिम के ये लफ्ज़ हैं, फदा अलियन व फातिमता व हसनन व हुसैनन, पाक पैगंबर ने अली को बुलाया, फातिमा को बुलाया, हसन व हुसैन को बुलाया, घर से बाहर तशरीफ़ ले आया। अब सब देख रहे हैं, काफिर भी जितने हैं वो सब भी देख रहे हैं, मदीना के कुफार वो भी जमा हो गए थे, जो आए थे 60 अफराद वो भी हो गए और मुसलमान भी सब के सब जमा हो गए थे। यहाँ पर पाक पैगंबर चादर को ऊपर ले लेते हैं, वही किस्सा जो घर के अंदर ऊपर ली थी, वही किस्सा यहाँ घर से बाहर इन पांच हस्तियों के ऊपर ले लेते हैं और खुदा से अर्ज करते हैं, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहले बैती, खुदाया ये अहले बैते पैगंबर हैं जो मैं साथ लाया हूँ। यहाँ पे भी उसी तरह सैयदा के वजूद को मरकज़ व महवर करार दिया, आगे पाक पैगम्बर हैं, पीछे सैयदा हैं और उनके पीछे मौला अमीर हैं। फ़ाहतज़ना हुसैनन, और हुसैन को पाक पैगंबर ने उठा लिया था, सीने से लगाया हुआ था और इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हाथ को पकड़ा हुआ था। इस अंदाज में पाक पैगंबर आते हैं। यहाँ पे भी एक सवाल पैदा होता है कि या रसूल अल्लाह, ये मसला नबुव्वत और रिसालत का था या इमामत का था? अंसार नसारा से जो बात हो रही थी वो नबुव्वत और इमामत का मसला था या आपके बाद खिलाफत और जानशीनी का मसला था? ये चार हस्तियां जो आप लेकर के गए हैं, इनमें तीन हस्तियां इमाम हैं और आप खुद नबी और रसूल हैं, लिहाजा मसला तो आपका था। इस मरहले में भी सैयदा को क्यों शामिल करार दिया है आपने? एक सवाल है कि खुदावंदा क्या वजह है, क्यों सैयदा को शामिल किया? ना नबी है ना रसूल है ना ही इमाम है। हो बाकी अजवाज भी मौजूद थी पाक पैगम्बर की, रिश्तेदारों के लिहाज से अब्बास जैसा चचा पाक पैगंबर का वो भी मौजूद था, और मुसलमान ख़वातीन में भी बड़ी मुकद्दस हस्तियां मौजूद थीं। ये सब के सब मौजूद थे, लेकिन औरतों में से आप सिर्फ़ और सिर्फ सैयदा को लेकर के जाते हैं। अगर आप कहते कि जिनका मसला था उन्हें लेकर के गए हैं, तो मसला तो नबुव्वत और रिसालत का था या इमामत का था? और अगर किसी और को शामिल करना था तो फिर बाकी भी शामिल किए जा सकते थे। वजह क्या है कि सैयदा को क्यों शामिल किया है? ये इस बात का जवाब है कि वजूद सैयदा में खुदावंद अजीम ने ऐसी अजमतें करार दी हैं कि बगैर सैयदा के ना नबुव्वत और रिसालत मुकम्मल होती है, ना इमामत मुकम्मल होती है बगैर सैयदा।
اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجہ. سیدہ کی شراکت. اور دوسرا یہ سوال ہے کہ باقی حضرت عباس جیسے افراد کیوں نہیں, عباس ابن عبد المطلب بزرگ بنی ہاشم, وہ کیوں نہیں ساتھ لے گئے مباہلہ کے؟ چونکہ انہوں نے ایک سوال کیا تھا پاک پیغمبر سے کہ السنا من نبعت واحدہ یا رسول اللہ, کیا ہم ایک ہی خاندان نہیں ہیں؟ جس وقت پاک پیغمبر سے سوال ہوا تھا کہ یا رسول اللہ آپ اول مخلوق بیان کر رہے ہیں, اپنے آپ کو بیان کیا, مولا علی کو بیان کیا, فاطمہ اور حسن و حسین علیہ السلام کو بیان کیا, تو میرا نام کیوں نہیں لیا؟ آپ نے ان ہستیوں کو پہچان کروائی اور میرا نام نہیں لیا, جبکہ السنا من نبعت واحدہ, ہمارا تو خاندان ایک ہی ہے. یہاں پہ پیغمبر نے وجہ بھی ذکر فرمائی تھی کہ عباس چچا بالکل درست کہہ رہے ہو, ہمارا خاندان ایک ہے, لیکن خداوند عظیم نے مجھے, علی, فاطمہ اور حسن و حسین کو اپنے خاص نور عظمت سے خلق کیا ہے. یہ خلقت کسی اور کو عطا نہیں کی ہے خداوند عظیم. یا علی یا علی. تو یہ سوالات تو پیدا ہوتے تھے کہ آپ نے یہ کیوں کیا. یہاں پہ بھی بی بی پاک جب تشریف لے جاتی ہیں تو یہ سوال تو پیدا ہو جاتا ہے کہ عباس کو کیوں نہیں لے کے گئے, وہ تو بزرگ بنی ہاشم تھے, ازواج میں بیویاں موجود تھیں, ان کو بھی لے کے جانا چاہیے تھا, اگر سیدہ شامل ہو سکتی ہیں. تو مسئلہ اس آیت نے بہت واضح کر دیا ہے, غور سے سنیے گا کہ آیت میں یہ لفظ ہیں کہ سمن ابتہل, ہم مباہلہ کریں گے. فنج اللعنت اللہ علی الکاذبین, جو بھی جھوٹے ہیں ہم اس پر اللہ کی لعنت قرار دیں گے. ٹھیک ہے, نجعل, یہ نہیں کہا کہ ہم تم پر اللہ کی لعنت قرار دیں گے, یہ نہیں کہا ہے. یہ ہوتا تو کوئی خطرہ نہیں تھا, لیکن چونکہ کہا ہے نا کہ جو بھی جھوٹے ہیں ان پہ اللہ کی لعنت قرار دیں, جھوٹا جس طرف بھی ہوتا لعنت اسے شامل ہو جاتی, اس لیے صرف ان پانچ کو لے گئے جن کی زندگی میں کبھی بھی جھوٹ پیدا نہیں ہو سکتا ہے. چونکہ فرمایا یہ ہے کہ جو بھی جھوٹے ہیں ان پہ اللہ کی لعنت, وہ تو جدھر بھی ہوتے, چاہے ادھر ہوتے یا ادھر ہوتے. اس کا مطلب ہے کہ اس وقت کائنات میں ان پانچ ہستیوں کے علاوہ کوئی ایسا نہیں تھا جو صادقین کہلا سکتا ہو, جس کا قول و کردار و عمل و گفتار سب ہمیشہ حق کے برابر رہے, اسے صادق کہا جاتا ہے. فرمایا جو جدھر بھی ہوتا وہ, لہٰذا کسی اور کو لے ہی نہیں جا سکتے تھے, اگر لے جاتے تو لعنت شامل ہو جاتی. چونکہ دعویٰ یہ نہیں ہے کہ ہم آپ پہ اللہ کی لعنت قرار دیں گے, فرمایا نہیں جھوٹوں پہ قرار دیں گے. پہچان ہو گئی کہ آل محمد کیسی پاکیزہ ہستیاں ہیں. اب جس معیار کی پاکیزگی پیغمبر و علی و حسن و حسین میں پائی جاتی ہے, ویسی ہی پاکیزگی خدا نے سیدہ کے وجود میں بھی قرار دی ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. تب تو شریک قرار دیا ہے اس اہم ترین مسئلہ میں خداوند عظیم نے سیدہ کو, چونکہ سیدہ اسی معیار پہ پوری اترتی تھی جس معیار پہ علی اور رسول پورے اترتے ہیں. عجیب تو یہ ہے کہ جس ہستی کی عمر صرف اور صرف 18 سال ہے, یہ کوئی عمر نہیں, آئمہ طاہرین میں سے کم ترین عمر جو ہے جس امام کی, وہ بھی آپ سے بڑے ہیں. نام امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام, اللهم صل علی محمد و آل محمد, 25 سال کی عمر میں شہید ہوئے ہیں. اور جدہ آپ کی جدہ محترمہ مطہرہ صرف اور صرف 18 سال کی عمر میں شہید ہو جاتے ہیں, یعنی کم ترین عمر جو امام کی ہے اس سے بھی آپ کی عمر کم ہے. تو یہ مقام کیا کوئی سمجھتا ہے کہ دنیا میں عبادت کر کے سیدہ نے حاصل کیا ہے؟ یہ رسول کو جو خداوند عظیم نے کمال بخشا ہے وہ عبادت رسول کے نتیجہ میں ہے؟ نہیں, خداوند عظیم نے ان کو ہادی بنا کر بھیجا ہے. ایک دن پاک پیغمبر تشریف لاتے ہیں, ایک خاص گروہ اصحاب کا موجود تھا. حدیث ہے معنی الاخبار میں شیخ صدوق نے نقل کی ہے کہ ایک خاص گروہ افراد کا, اس سوال و جواب حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جو افراد تھے وہ بہت بامعرفت اصحاب تھے, عام اصحاب نہیں تھے. آتے ہی ارشاد فرمایا ان اللہ خلق ابنتی فاطمہ
قبل ان یخلق الارض والسما, خدا نے میری بیٹی فاطمہ کو خلق کیا جب کہ ابھی زمین و آسمان کو خلق نہیں کیا تھا. یہ بغیر کسی تمہید کے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ خدا نے میری بیٹی کو زمین و آسمان کی خلقت سے پہلے خلق کیا. صحابی نے سوال کیا کہ الیست ہی یا انسیہ یا رسول اللہ, فاطمہ کیا انسان نہیں ہے؟ فرمایا انہا الحوراء الانسیہ, نہیں عام انسان نہیں ہے بلکہ حور ہے جسے خدا نے انسان بنا کر زمین پر بھیجا ہے. یعنی یہ باطنی پہلو جو بی بی پاک کا ہے اس میں وہ ایک نورانی مخلوق ہے خداوند عظیم کی جسے خدا نے ظاہری شکل انسانیت میں زمین پر بھیجا ہے. تو اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں کہ ان اللہ خلقہ من نور ہی قبل ان یخلق آدم, بی بی کو میری بیٹی کو خدا نے اپنے نور سے, خاص نور سے خلق کیا آدم کی خلقت سے پہلے. زمین و آسمان بھی خلق نہیں ہوئے تھے, آدم بھی خلق نہیں ہوئے تھے, تب میری بیٹی کو پیدا کیا. اب ایک صحابی نے سوال کیا کہ اینا کانت ہے یا رسول اللہ, بی بی اس وقت کہاں تھی؟ زمین و آسمان نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا, تو بی بی کہاں تھی؟ کہا فی حقت تحت ساق العرش, خدا نے ایک خاص نورانی مقام بنایا میری بیٹی کے لیے اپنے عرش کے اندر, وہاں پہ قرار دیا تھا نور سیدہ کو. یعنی یہ بالکل الگ تھلگ ایک جگہ خداوند عظیم نے نورانی مقام عرش الہی کے اندر. اور اگلا سوال کیا, فما کانا طعامہا یا رسول اللہ, آپ کی بیٹی کی غذا کیا تھی وہاں پر؟ عجیب لفظ ہیں, حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کانت طعامہا التسبیح والتقدیس والتحلیل والتحمید. میری بیٹی کی غذا خدا کا ذکر تھا, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ تھی میری بیٹی کی روحانی غذا اس مرحلہ میں جب خداوند عظیم نے اس نور مقدس کو خلق کیا ہے. یہ وہ مقامات ہیں کہ جن کو عام طور پہ سمجھنا مشکل ہے کہ خداوند عظیم نے خصوصیت سیدہ کو جو بخشی ہے باقی کسی اور کے لیے قرار نہیں دیا ہے خدا نے. ایسا ایک خاص مقام میں عرش الہی خداوند عظیم کا محل نورانیت ہے, چونکہ عرش الہی کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس کے پائے ان چار ذکر کے اوپر قائم ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ تسبیحات اربع عرش الہی اس ذکر کے اوپر قائم ہے, اور یہی ذکر ہے جو سیدہ کی غذا قرار دیا ہے خداوند عظیم. اس طرح سے سیدہ تشریف لاتی ہے دنیا میں, یہ وہ مقام تھا مقام نورانیت میں خلق کیا. جب دنیا میں تشریف لاتی ہیں تو پاک پیغمبر کو خدا فرماتا ہے انا آتیناک الکوثر, میرے رسول ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کر دیا ہے. کیا چیز پاک پیغمبر کے لیے خیر کثیر ہو سکتی ہے؟ جنت کی ایک نہر. بعض تفسیروں نے یہی بھی کہا ہے نا کہ کوثر جنت میں ایک نہر ہے. خدا فرماتا ہے پیغمبر کو کہ ہم نے آپ کو وہ جنت کی نہر عطا کر دی ہے. یہ معرفت نہیں ہے مقام رسول کی. خداوند عظیم نے جنت میں چار نہریں جاری کی ہیں, پانی ہے, شہد ہے, دودھ ہے, اور چوتھی چیز ہے شراب طہور ہے. یہ چار نہریں ہیں جنت میں, کل جو مشروب ہے جنت کے وہ یہی چار نہریں ہیں. اس سے اوپر ایک سلسبیل ہے, وہ ایک بڑی منزل ہے خدا نے قرار دی, لیکن نہر جنت میں یہی چار ہیں. سورہ محمد میں خداوند عظیم نے انہیں بیان کیا ہے. یہ چاروں نہریں نکلتی ہیں شجرہ طوبہ کے نیچے سے, اور شجرہ طوبہ وہ درخت ہے جنت کا کہ جنت میں ہر نعمت جو ملتی ہے وہ شجرہ طوبہ سے ملتی ہے. شجرہ طوبہ, پاک پیغمبر, یہ آیت نازل ہوگی سورہ رعد میں ہے کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب, جو ایمان لے آئے اور انہوں نے عمل صالح کیے ان کے لیے طوبہ ہے اور بہترین انجام ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی اصحاب نے سوال کیا, ایک صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وما طوبہ, یہ طوبہ کیا ہے؟ فرمایا شجرت فی الجنت فی داری, یہ جنت میں ایک درخت ہے جو میرے گھر میں ہوگا اور ہر گھر میں اس کی شاخ ہوگی. جنت میں اس کا مطلب ہے جو بھی نعمت کسی کو جنت میں ملنی ہے وہ اسی درخت سے ملنی ہے, اور چاروں نہریں جو جنت میں جاری ہیں وہ اسی درخت کے نیچے سے
जारी होती हैं। अब जब पाक पैगंबर ने ये जवाब दिया ना कि ये मेरे घर में दरख्त है जन्नत में, तो एक सहाबी हजरत उमर खड़े हुए, कहा कि या रसूल अल्लाह, अभी दो दिन पहले तो आपसे पूछा है कि शजरत तूबा कहाँ है, तो आपने फरमाया अली के घर में है जन्नत में, आज फरमा रहे हैं मेरे घर में है। फरमाया इसलिए कि इन्ना दारी व दारो अली दारा अली फिल जन्नत वाहिदतुन, मेरा और अली का घर जन्नत में एक ही घर होगा। जन्नत में अली और मेरा, अला सरीरन वाहिद, एक ही तख्त होगा और एक ही घर होगा मेरा और अली का। इसलिए मैंने कहा तो जन्नत में हर नेमत मिलती है सदक़े पैगंबर से, घर पैगंबर के घर से निकलती है, लिहाजा एक नहर पैगंबर को दे देना ये कोई अजमत नहीं है पाक पैगंबर के लिए। कौन सा वजूद मुकद्दस है जो पाक पैगंबर के लिए खैर कसीर बन सकता है, उस हस्ती के लिए जिसे खुदा फरमाता है वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, रसूल हमने आपको आलमीन की रहमत बनाया है, हमने आपको आलमीन के लिए खैर बनाया है। हर किसी को जो भी खैर इस कायनात में पहुंची है वो वजूद पैगंबर के ज़रिए से पहुंची है। हत्ता अंबिया को भी अगर कुछ मिला है तो वजूद पैगंबर के सदक़े में मिला है। किसी को कुछ भी खुदा ने बगैर वास्ते पैगंबर के नहीं दिया है, सब कुछ जब वो कह रहे वमा अरसलना का इल्ला रहमत, इसमें कभी गौर किया है कि रहमत का मतलब क्या है? खुदा बंदे अजीम इसको जिक्र कर रहा है, जो अरबी समझते हैं वो जानते हैं, इल्ला रहमतन कहा है, नकरा जिक्र किया है, मारिफा जिक्र नहीं किया, कोई ख़ास रहमत नहीं जिक्र की। हर तरह की रहमत मुराद थी इस कायनात को, जो भी रहमत मिली है वो सदका वजूद पैगंबर से मिली है। ये वजूद हमारा इस कायनात का वजूद रहमत खुदा है, यो जो कुछ खा पी रहे हैं ये रहमत खुदा है, ये जो सांसें ले रहे हैं ये रहमत खुदा है, सब ये रहमत खुदा के मज़हर हैं। लिहाजा फरमाया मेरे रसूल हमने आपको इस कायनात के लिए रहमत बनाया। वजूद बाबरकत खुदा वंदे अजीम ने पाक पैगंबर को वजूद नूर नूरानी इस कायनात के लिए नूर का बाइस और बाबरकत, हर जगह जहाँ पे भी हों वहाँ पे बरकत है। आपको पता है वजूद पैगंबर की कुछ खसूसियात थी जो किसी और में नहीं पाई जाती है, मसलन पाक पैगंबर के चेहरे अनवर से बाकायदा तौर पर रोशनी निकलती थी, जहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते थे वो कमरा रोशन हो जाता था। बीबी आयशा के ये लफ्ज़ हैं कि पाक पैगंबर अगर कमरे में तशरीफ़ फरमा होते थे तो हम सुई में धागा डाल लेते थे, हमें चराग की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, इतनी नूर। या अली अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, वाह वाह माशाल्लाह खूबसूरत बात। सुई तो अंधेरे में मिल गई, तो वो जिस यकसुई की तरफ लाना चाहते थे वो न मिल सके। तो पाक पैगंबर की खुसूसियात में से है कि चेहरा अनवर से नूर फूटता था, हर इमाम इसी तरह से है, लेकिन आइम्मा के नूर को खुदावंद अजीम ने रोक लिया था। ये अबू खालिद काबली की रिवायत में है कि खुदावंद अजीम जिनके दिलों को नूर नहीं अता करता है ना, आइम्मा के नूर को उनसे रोक लेता है। लिहाजा लोगों को नहीं पता चलता था उस नूरानियत को जो आइम्मा, वरना बराबर नूरानियत जैसे पाक पैगंबर की नूरानियत है वैसी नूरानियत जो है वो आइम्मा ताहिरीन में है। एक दिन इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद दिल फरज, अबू बसीर से इरशाद फरमाया, अबू बसीर मैं मस्जिद नबवी के दरवाजे पर खड़ा हो जाता हूँ, जो भी आए और जाए उससे मेरे बारे में पूछना कि मैं कहाँ हूँ। हजरत खड़े हो गए, अब जो आ रहे हैं जा रहे हैं तो अबू बसीर उनसे पूछ रहे हैं कि आज देखा है आपने हजरत को, तो वो कहता है कि मैंने नहीं देखा है। इसी इसना में अबू हारून मकफूफ अंधा सहाबी आपका आता है और अबू बसीर उससे पूछता है कि हल रायता आपने हजरत को देखा है, तो वो कहते हैं अबू बसीर वो तुम्हारे पास ही तो खड़े हैं जिनका सवाल कर रहे हो। अबू बसीर ने सवाल किया कि तुझे कैसे पता चला, तू तो अंधा है। उसने फरमाया कि जहाँ पे हजरत होते हैं ना वहाँ नूर फैल जाता है, नूर से पहचाना है कि हजरत यहाँ पर मौजूद है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरज। लिहाजा दिल नूरानी हो ना तो उस नूर को इंसान दे सकता है, वरना आइम्मा के नूर को खुदा ने मख्फी कर लिया था। सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का नूर इसी तरह से था,
खुद मौला अली के लिए तीन वक्त में हजरत का नूर चमका करता था। जब आप मुसल्ला इबादत पे खड़ी होती थी तो अशरकत ले अली इब्ने अबी तालिब, आपका नूर मौला अली के लिए चमका करता था। और जिस वक्त आप तशरीफ लाई है ना इस दुनिया में, जाहिरी दुनिया में, तो अशरकत बुयूतात मक्का, पूरे मक्का के घर रोशन हो गए थे आपके नूर मुकद्दस से। लिहाजा सब हस्तियाँ इस तरह से हैं, लेकिन बाकी हस्तियों को खुदावंद अज़ीम ने कि नूर को रोक लिया था लोगों को देखने से। पाक पैगंबर का नूर रोशन रहा लोगों के लिए, लिहाजा और एक खुशबू थी वजूद पैगंबर से ना, कि वो जिस गली से भी गुजर जाते थे दो दो दिन तक उस गली में खुशबू रहती थी। गुजरने वालों को पता चल जाता था कि यहाँ से रसूल खुदा गुजरे हैं, और ये हस्तियाँ उसी वजूद मुकद्दस का हिस्सा है। लिहाजा वो जो खैर है पूरी कायनात के लिए, खुदा वंदे अज़ीम उसे कहता कि इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको खैर कसीर अता किया है। खुदा भी उसको खैर नहीं कह रहा है, खैर कसीर कह रहा है। ये वजूद मुकद्दस से सैयदा सलामुल्लाह मासूम से पूछा गया, वो कौन सा खैर कसीर है जो खुदा ने पैगंबर को अता किया? फरमाया फातिमतु ज़हरा का वजूद मुकद्दस है जो खुदा ने अता किया था। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। ये हस्ती जो पाक पैगंबर के लिए खैर कसीर बन जाती है, कितनी ज़्यादा खैरात उसके वजूद मुकद्दस में होनी चाहिए कि खुदा पैगंबर को कहे कि आप शुक्राना अदा करो, हमने आपको ये खैर कसीर अता की, लिहाजा आप शुक्र करो है मेरा। फसल ले रबिक, शुक्राना के तौर पर नमाज पढ़ी अपने रब की। वनहर, और तकबीर कहते हुए अपने हाथों को कानों तक बुलंद करिए। ये अदब है, नमाज के आदाब में से एक अदब है कि जब तकबीर कहें तो हाथों को कानों तक बुलंद करें। इसका अपना अलग सवाब है, तकबीर का अपना अलग सवाब है। पैगंबर को खुदा हुक्म देता है वनहर, अपने हाथों को अपने कानों तक बुलंद करिए तकबीर कहते हुए। इन शानिया का हो अलाबतर, ये खैर कसीर मेरे रसूल आपके लिए है, आपका दुश्मन बेनस्ल दुनिया से जाएगा, यानी इस खैर कसीर की वजह से आपकी औलाद पूरी दुनिया में कयामत तक के लिए बाकी रहने वाली है। कैसी जमानत है खुदा की तरफ से कि ये एक बेटी, आप देखें नबियों ने सब ने दुआ मांगी है खुदा वंदे अजीम से कि खुदाया हमें बेटा अता कर ताकि हमारा वारिस बन सके। हजरत ज़करिया की दुआ तो खुदा ने कुरान में नकल की है कि रब्बे हबली मिल्ल उनका वलीयन यरसनी व यरसु मिन आले याकूब, खुदाया अपनी तरफ से वली अता फरमा, मेरा वारिस बने, साबका नबियों का वारिस बने, मुझे वारिस चाहिए, वली चाहिए, वो अता फरमा। नबी तो ये दुआ करते रहे बेटा अता कर। खूब ये किस लिए विरासत का मत क्यों दुआ करते हैं? कोई माले दुनिया देना चाहते थे कि मेरे बाद कोई और ना ले जाए, मेरा बेटा माले दुनिया ले? ना, नबी माले दुनिया के लिए नहीं वारिस तलब करते कि हमारा वारिस हो जो माले दुनिया ले सके। इसका मतलब ये नहीं है कि नबियों का कोई वारिस माले दुनिया का नहीं बनता है, ये दुरुस्त नहीं है। वो जो छोड़ते हैं ना इल्म की मीरास, वो उम्मत के लिए मीरास के तौर पर छोड़ते हैं, और वो जो अपना माल छोड़ते हैं वो औलाद के लिए छोड़ते हैं। इल्म की मीरास जो कहा गया ना कि नहनु माशर अल-अंबिया ला नूरस मा तरकना हो सदका, नबी दिरहम व दीनार किसी को वारिस नहीं बनाते हैं, इसका मतलब उम्मत है। उम्मत को इल्म दे करके जाता है नबी, लेकिन जो माल छोड़ता है वो उसके वर्षा को मिलता है, किसी और को क्यों मिलेगा? उसके अपने वर्षा को मिलेगा। यही चीज तो साबित करने के लिए बीबी पाक को तशरीफ ले जाना पड़ा। बीबी पाक सिर्फ इसलिए तो नहीं दरबार में गई थी कि मुझे फदक मिल जाए, मौला अमीर ने खुद इरशाद फरमाया मा अफल बे फदक व गैर फदक, मैं फदक या गैर फदक, ये पांच जायदादें थी जो ली गई थी सैयदा से। सिर्फ फदक नहीं था, खैबर के मासूलात थे, खुम से खैबर था, अवाली थे, वो मजारे जो अवाली में थे वो थे, और भी थे। तो ये पांच जायदादें थी, अनफाल थे पाक पैगंबर के, जो सैयदा से सब के सब ले लिए गए। सैयदा तशरीफ ले जाती है इस खातिर ताकि वो हकायक दुनिया को बयान कर सके कि सैयदा की जात में जो इल्म इलाही का पहलू मौजूद है उसके जरिए से हजरत ने जो चश्मे जारी किए हैं ना खजाना इलाही के, वो दुनिया को पहुंचा सके। हजरत ने इरशाद फरमाया खुतबा सैयदा को अगर कोई गौर से पढ़े तो आप उसका मेयार मौला अली के खुतबात के बराबर पाएंगे।
फसाहत बलागत में नहजुल बलागा कहा गया है कि कुरान के बाद और बाकी सब किताबों से ऊपर नजर आता है। ये हजरत अमीर ने वो खुतबात इरशाद फरमाए हैं जो बगैर लिखे हुए, बगैर गौर व फिक्र किए हुए, बिल बदाहा जिसे कहते हैं, फिल बदी हजरत ने मेंबर के ऊपर खुतबे इरशाद फरमाए। आप देखिए तौहीद को, खुदा को किस तरह से मौला अमीर ने बयान किया है। वो मेयार जो खुतबों का है, इन अव्वलद्दीन मारिफतुहु, दीन बेमिसल मारिफत खुदा बंदे अजीम, व कमाल मारिफत ही तौहीदुहु, कमाल मारिफत खुदा यह है कि खुदा की वाहदानियत के कायल हो जाए, तौहीद खुदा तक पहुंचे, ये कमाल मारिफत खुदा है। आगे हजरत ये बयान करते हैं, सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का खुतबा भी देखिए, वही अंदाज, वही इल्म और वही मकाम नजर आता है जो मौला अमीर का नजर आता है। सैयदा, इब्तिदा में हमदो सना, चार हिस्से हैं हमदो सना के खुतबे सैयदा में। पहले जो जुमले इरशाद फरमाए हैं, चार हिस्से हैं जो खुदा वंदे अजीम की हमदो सना की है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अलामा अनअमा, वलहु शुक्र अलामा अलहमा, वलहु सना बिमा कद्दमा। हर चार हिस्सों में तीन तीन जुमले हैं और तीनों का वजन बराबर है। अजीब बात है कि एक हस्ती जो मर्द नहीं है, कभी मर्दों के मजमे में नहीं गई है, घर में रही। पाक पैगंबर ने एक दिन इरशाद फरमाया था ना कि कामों को तकसीम कर लो, या अली और सैयदा, कामों को तकसीम कर लो। मौला अली ने इरशाद फरमाया बीबी से कि मैं घर के बाहर करूंगा और आप घर के अंदर काम अंजाम देंगी। बीबी ने कहा, शुक्र है आपका अली कि आपने मुझे बाहर जाने से बचा लिया ताकि मैं किसी मर्द के सामने ना जाऊं। इस तरह से मुखद्दरा थी नबी की बेटी, वो जाती है मर्दों में जाकर के खुतबा देने के लिए, कभी नहीं गई जो बीबी मर्दों के सामने, वो जाती है मर्दों में खुतबा देने के लिए। अलबत्ता ये जहन में रहे कि बीबी पाक जिस अंदाज में गई है उसमें मुमकिन नहीं है किसी की नजर पड़ सके बीबी पाक के कद पर भी, क्यों के बीबी पाक ने जो है लासत खेमा रहा, दो चादरें ली थी जाने से पहले, एक चादर थी जो आधे बदन को सर से लेकर आधे बदन को पूरी तरह ढांप लेती है, इसको खेमार कहा जाता है, लासत खेमा रहा। दूसरा है वश्तमलत जिलबाबा, फिर एक बड़ी चादर ली जो सर से पांव तक को ढांप लेती है। इस पर्दे के साथ नबी की बेटी बाहर तशरीफ ले, दुनिया को बताने के लिए कि औरत अगर बाहर निकले तो उसे किस अंदाज में जाना चाहिए। फी हश्द मिन निसाइहा व निसाए कौमिहा, खवतीन के झुरमट में घेरा हुआ था खवतीन ने बीबी पाक को चारों तरफ से, तजुर ज़ुयूलहा, इतनी लंबी चादर थी कि जमीन पर घिसटती जा रही थी। तशरीफ ले गई मस्जिद में, नीत दूनहा मुलाअतुन, इसका मतलब है खबर पहले से आम हो गई थी मदीना में कि बीबी पाक खुतबा देने के लिए दरबार में तशरीफ ला रही हैं, ये खबर पहले से लोगों में आम हो गई थी। लिहाजा वो रिवायत है उस खुतबा में मौजूद है कि जनाब खलीफा अव्वल बैठे हुए थे, अंसार थे, मुहाजरीन थे, वगैरहिम, और इनके अलावा भी अफराद मस्जिद में थे, मस्जिद भरी हुई थी, जगह पहले से बना गई थी, फिर एक सामने चादर लटका दी गई थी और फजालसत, जाकर नबी की बेटी तशरीफ फरमा हो गई, बैठी, बैठ करके खुतबा दिया। आपने सुना होगा बाज़ दफ़ा मेंबर पे पढ़ा जाता है कि सुबह से लेके असर तक या जोहर तक नबी की बेटी खड़े होकर के खुतबा, ना ऐसी कोई बात नहीं, खुतबा बीबी पाक ने बैठ के दिया है। खुतबा एक तूलानी खुतबा है, उसमें बीबी पाक ने सिर्फ फदक की बात थोड़ी की है, उसमें बीबी पाक ने दीन के मौजूआत को बयान किया है, तौहीद खुदा को बयान किया है, उसमें बीबी पाक ने इमामत को बयान किया है, शरीयत के हकायक और असरार को बयान किया है बीबी पाक ने, और आखिर में उस हाकिम को खिताब किया है कि तुम अपने बाप के वारिस बनते हो और मैं अपने बाप के वारिस नहीं बन सकती, क्यों, किस वजह से, यह कहां पर लिखा है? कुरान में तो खुदाबंद अजीम नबियों के वारिस जिक्र कर रहा है,
लिहाजा ये विरासत का मसला है। एक खास विरासत है नबी की जाती अशिया की, वो उनकी औलाद होती है, उसका कोई कानून नहीं है कि नबियों का कोई वारिस नहीं होता। खुद रसूल अपने बाबा के वारिस बनते हैं तो कैसे कहते हैं कि ना हम वारिस बनते हैं ना हमारा कोई वारिस बन सकता। नबी अपने बाबा की चीजों के वारिस बने हैं, लिहाजा विरासत नबियों में कायम है। वो जो उम्मत के लिए छोड़ते हैं ना, वो इल्म छोड़ करके जाते हैं। लिहाजा नबी दुआ मांगते हैं कि खुदाया हमें वारिस अता फरमा। ये वो हकीकी वारिस है जो हमारे कमालात का वारिस। हम नहीं चाहते कि हम दुनिया से जाएं और हमारे कमाल हमारे साथ चले जाएं। कोई होना चाहिए जो हमारे बाद हमारे कमालात का वारिस हो, ताकि हमारा फैज जो हमारी जिंदगी में जारी था, हमारी जिंदगी के बाद इसी तरह से जारी हो सारी रहे। वो कमालात उसकी जात में पाए जाएंगे जो हमारा वारिस बनेगा। खुदाया तू ऐसा कामिल भेज जो मेरे कमालात का वारिस हो। यहिया यही दुआ कर रहे हैं ज़करिया, खुदावंद अज़ीम ने यहिया दिया। वह आता ही ना हुल हुक्म सभी, या खुदा फरमाता है कि बचपन में हमने उसको हुक्म अता कर दिया था। हजरत ईसा खुदावंद अज़ीम ने आले इमरान से बनाया है, कहा उसे हमने बचपन में नबी बना दिया था, किताब अता। ये वो कमालात हैं जो नबियों के वजूद में पाए जाते हैं। चाहते हैं कि उनके जाने के बाद ये सिलसिला कमाल जारी रहना चाहिए, लोगों को फैज पहुंचते रहना चाहिए। सारे नबी दुआ करते हैं कि खुदाया हमें औलाद नरीना अता फरमा, बेटा अता फरमा जो हमारे कमालात का वारिस बन सके। तो नबी जो खत्म रसूल है, सारे नबियों के कमालात का हामिल है, उसके दिल में भी होगा कि मेरे बाद मेरी कामिल तरीन औलाद होनी चाहिए जो मेरे कमालात की वारिस बने। खुदा ने वजूद जहरा अता करके कहा, यह वो खैर कसीर है जो हमने आपको अता किया। कामिल बना करके कायनात में भेजता है। इस तरह नहीं है जब मनसब इमामत संभालेगा तो उसमें कमाल आ जाएगा यक मरतबा, नहीं। यही वजह है कि जब दुनिया में तशरीफ लाते हैं इमाम तो सजदा खुदा करते हैं, तौहीद खुदा का ऐलान करते हैं, उसके बाद कुतुब खुदा की तिलावत करते हैं। आसमान जो किताबें नाजिल हुई हैं, हर आने वाला इमाम तिलावत करता है। खूब ये खसूसियात जो आइमा में हमें नजर आती हैं, पैगंबर में नजर आई है, सारी की सारी खसूसियात वजूद सैयदा में मौजूद है। दुनिया में आने से पहले नूरानियत, यहां तारुफ का जरिया किन किन बड़ी हस्तियों का। मैं कहा करता हूं कि अगर सब अफराद अनपढ़ और उनमें से एक मैट्रिक पास हो तो पता चल जाता है कि यह पढ़ा लिखा इनमें मौजूद। उस मैट्रिक पास को पढ़ा लिखा कहेंगे क्योंकि बाकी सबके सब अनपढ़ हैं। और अगर सब के सब एम ए मौजूद हो और उनमें कोई शख्स एम ए पास हो तो कोई नहीं कहेगा कि ये पढ़ा लिखा है, क्योंकि सब बराबर हैं। लेकिन अगर सब के सब पीएचडी और उनमें एक मैट्रिक हो तो कुछ भी कोई जिक्र ही नहीं, मुमकिन ही नहीं उसका जिक्र किया जा सके पढ़े लिखों के दरमियान में। अजीब बात यह है कि इस किसा के नीचे खुदावंद अजीम ने कायनात के अजीम तरीन अफराद को जमा कर दिया था। रसूल है तो खत्म रसूल है, रहमतुल लिल आलमीन है। अली है तो विलायत कुल्लिया इलाही का हामिल है। हसन हुसैन है तो असबात अंबिया के सरदार हैं। जहां पे इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां हो उनमें अगर कोई ऐसा फर्द हो जो न नबी हो न इमाम हो, उसका पता नहीं चल सकता, और वो भी कोई खातून हो। इतनी बड़ी हस्ती होनी चाहिए कि उनका तारुफ भी उसके जरिए से करवाया जाए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कितना कमाल होना चाहिए वजूद सैयदा में कि इन बड़ी बड़ी हस्तियों का खुदा तआरुफ उसके जरिए से करवाता। ये एक तबी बात है, सिर्फ तरतीब जिक्र नहीं है।
कि जिक्र सैयदा का खुदा ने इस तरह कर दिया लिहाजा मरकजियत हासिल हो गई ना। ये नेचुरल, जिसे आप किस जबान में नेचुरल कहते हैं, ये तभी बात है, सैयदा खुदा ने करार ही इस तरह से दी है। यही वजह है कि आदम और हव्वा जब जन्नत में खुदावंद अज़ीम ने उनको मकाम अता किया तो ये रिवायत के लफ्ज़ हैं तबख्तरा, आदम और हव्वा चहल कर रहे हैं, चहल कदमी कर रहे हैं जन्नत में और साथ सोच रहे हैं हजरत आदम कि कौन हम जैसा है कि खुदावंद अज़ीम ने हमें यह मकाम अता किया। ये सोच जब आदम में पैदा हुई तो खुदा ने जिब्राइल से कहा कि जाओ जिब्राइल आदम और हव्वा को ले जाओ और उन हस्तियों का तारुफ तो कराओ कि जिनकी वजह से मैंने आदम और हव्वा को कल किया है। आए जिब्राइल जन्नतुल फिरदौस में ले गए, वो महल जो खुदावंद अज़ीम ने करार दिया था उस महल को जाकर के खोला, आदम से कहा आदम देखो। आदम ने नजर की कि सामने एक नूरानी तख्त है, उस तख्त के ऊपर मस्तूर बैठी हुई है जिसके सर पे ताज है, गले में गुलबंद है, कानों में गोशवारे हैं। आदम ने सवाल किया कि क्या मुझसे पहले खुदावंद अज़ीम ने कोई मखलूक खल्क की है? फरमाया नहीं, तो इससे पहले खल्क नहीं की है, लेकिन ये वो नूरानी हस्तियां हैं, हम सफवती, ये मेरे खास इंतखाब हैं, अगर ये ना होते तो आदम मैं तुम्हें भी खल्क ना करता, कायनात की कोई चीज भी खल्क ना करता अगर ये ना होते तो। कौन है ये मस्तूर, कौन है? फरमाया ये अमती फातिमा, मेरी कनीज फातिमा है, खुदा ने अपनी तरफ निस्बत दी, मेरी कनीज फातिमा है, सर पे जो ताज है ये बाप की तर्जमानी है, गले में जो गुलबंद है ये शौहर की तर्जमानी है, कानों में जो गोशवारे हैं ये बेटों की तर्जमानी करता है। इसका मतलब है फितरी तौर पर खुदावंद अज़ीम ने सैयदा को मरकज़ो महवर करार दिया है आले मोहम्मद। यहां तो सिर्फ नाम जिक्र किए थे ना कि हम फातिमा व अबू हवा बालो, लेकिन वहां तो हकायक नजर आए हैं कि हकीकत के लिहाज से वजूद सैयदा इस तरह से करार दिया है खुदावंद अज़ीम। यही वजह है कि इस कायनात में भी मरकज व महवर सैयदा को करार दिया, चूंकि उनका वजूद है असल के लिहाज से, हकीकत के लिहाज से, लिहाजा ये जो वसिरुल मुस्तौदा फीहा, खुदाया उस राज का वास्ता है जो सैयदा के वजूद में करार दिया है, ये आलम नूरानियत में जाके पता चलता है कि वो कौन सा राज है जो वजूद सैयदा में करार दिया है खुदावंद अज़ीम ने। लिहाजा सैयदा पाक पैगंबर को खुदावंद अज़ीम ने खास तोहफा है जो अता किया है, और इस हकीकत की तरफ पाक पैगंबर ने इशारा भी किया है कि जब बीबी पाक दाखिल होती थी पाक पैगंबर बहुत ज़्यादा बोसे लिया करते थे। आप पाक पैगंबर की उम्र मुबारक आप देखें, 55 साल 60 साल 62 साल 63 साल, सैयदा की उम्र जो है 14 साल 15 साल 16 साल 17 साल। अब ये बिल्कुल नौजवान लड़की लगती है इस उम्र में खातून, ये हस्ती आए और पाक पैगंबर उसके बोसे लेना शुरू करे। यहां से सर से शुरू करते थे, एक एक जगह को चूमते थे, हाथों को, बाजुओं को, गले को, चेहरे को चूम रहे हैं। एक दिन बीबी आयशा ने सवाल किया कि लेमा तुकसरो तकबीला फातिमा या रसूल अल्लाह, आप इतनी कसरत से फातिमा के बोसे क्यों लेते हैं? कान्ना का एक रिवायत में ये लफ्ज़ है कान्ना का तल को असलम, लगता है आप शहद चाट रहे हैं, अपनी बेटी के इस तरह बोसे क्यों लेते हैं? पाक पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि आयशा लैलतुन उसरिया बी इलस समा फउदखिलतुल जन्नत, जिस शब मुझे खुदा मेराज पे ले गया ना तो मुझे जन्नत में दाखिल किया गया, फवकफ्तु अला शजरति मिन शजरिल जन्ना, मैं जन्नत के दरख्तों में से एक दरख्त पे खड़ा हुआ, मारा आए तो अहसना मिनहा वरकन व अतयबा मिनहा रायहतन, उससे ज्यादा खूबसूरत दरख्त मैंने जन्नत में नहीं देखा था, उससे ज्यादा खुशबूदार तर, उससे ज्यादा मीठा तर मैंने दरख्त पूरी जन्नत में नहीं देखा था। फसअल तो जबराइल, मैंने जबराइल से पूछा कि फमा हाज़िह शजरा, ये कौन सा दरख्त है? सवाल से ये कोई ना समझे कि पाक पैगंबर को पता नहीं था जो जिब्राइल से पूछ रहे हैं, पाक पैगंबर इसलिए पूछ रहे हैं ताकि जिब्राइल की जबान से दूसरों को पता चल सके उन अजमतों का, अगर ना पूछा जाए पता ना चलता,
एक दिन मौला अमीर ने पाक पैगंबर से सवाल किया था, या रसूलुल्लाह अंत अफजल हम जिब्राइल, आप अफजल हैं या जिब्राइल अफजल हैं? अब मौला अली को यह सवाल करने की क्या जरूरत थी, सिर्फ ताकि दूसरे जबाने पैगंबर से वो अजमतें सुन लें जो इस जवाब में बयान की गई हैं। यहां पे भी हुजूर पाक ने जिब्राइल से इसलिए सवाल किया था ताकि उन अजमतों का पता चल सके जबाने जिब्राइल से। जिब्राइल ने कहा हाजी शजरतु तूबा या रसूलल्लाह, ये शजरा तूबा है। अब मैं बयान कर चुका हूँ शजरा तूबा तो पाक पैगंबर के घर का दरख्त है, लिहाजा तो जिब्राइल ने शजरा तूबा से एक फल तोड़ा। पाक पैगंबर फरमाते हैं फ़ाख़ज़ा मिन्हा तुफ़ाहतन, तुफ़ाहतन है, रुमानन है, वो फल हर तरह का फल उस दरख्त के ऊपर मौजूद है। जिब्राइल ने फल तोड़ा और आकर के मुझे पेश किया, कहा इन्नल्लाह यामुरुका अन तअकुलहा या रसूल अल्लाह, खुदा हुक्म देता है कि आप इसे खाइए, ये आपके लिए है और आप इसे यहाँ पर तनावुल फरमाइए। फरमाते हैं फ़फ़लक़तुहा फ़ख़रजा मिन्हा नूरुन, मैंने जब उस फल को चीरा ना तो उसके अंदर से एक नूर बुलंद हुआ। मैंने जिब्राइल से पूछा फमा हाजन नूर, जिब्राइल ये कौन सा नूर है? कहा इन्नल्ला मंसूरतुन फिस समा व फातिमा फिल अर्ज, या रसूलल्लाह ये नूर मुबारक आसमानों में मंसूरा कहलाता है, जमीन में फातिमा तो जहरा कहलाएगा यह नूर। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। फरमाते हैं इस तरह से नूर सैयदा मेरी सुल्ब में मुंतकिल हुआ। अब अगला जुमला पाक पैगंबर इरशाद फरमाते हैं बीबी आयशा से, कुल्लमा इश्तक तो इला राहतिल जन्ना कब्बल तो इबनती फातिमा, जब मैं जन्नत की खुशबू का मुश्ताक होता हूँ मैं अपनी बेटी के बोसे लेता हूँ। सूंघने की बात नहीं की है कि मैं सूंघता हूँ अपनी बेटी को, फरमाया मैं अपनी बेटी के बोसे लेता हूँ। या रसूलल्लाह आपकी यही बेटी जिसके आप इतनी कसरत से बोसे लेते थे और फरमाते थे मेरी जन्नत मेरी जहरा है, आपके बाद आप जानते हैं या रसूल अल्लाह आपकी बेटी के साथ क्या हुआ? छठे इमाम ने इरशाद फरमाया अल बकाउन खमसतुन, जो दुनिया में बहुत रोए हैं वो पांच हैं, आदम रोए, याकूब रोए, यूसुफ रोए, इस उम्मत से सैयदुस्साजदीन रोए व फातिमा बिन्त मोहम्मद, और पांचवीं हस्ती नबी की बेटी है। यूसुफ और याकूब 40 साल रोए, आदम भी लगभग इतना रोए, सैयदुस्साजदीन 34.5 साल रोए। जानते हो नबी की बेटी कितने रोई? या 75 दिन रोई या 95 दिन रोई। किस दर्द से रोती थी नबी की बेटी के 40 साल के गिरिया के बराबर गिरिया शुमार हो गए। यही वजह है ना कि आके मुसलमानों ने कहा था या अली, नबी की बेटी से कहें कि या सुबह रोया करे या शाम रोया करे, हमें तकलीफ होती है। अली तशरीफ लाए, आकर के कहा जहरा लोग ये कह रहे हैं कि आप रोती हैं हमें तकलीफ होती है, आप सुबह रोएं या शाम रोएं। का अली कह दें कि फातिमा आइंदा इस तरह नहीं रोएगी। मौला अली ने बैतुल हुजन तामीर किया बकी में जाकर, बकी में चली जाती वहाँ रोती रहती थी अपने बाबा को। एक दिन लोगों ने वो गिरा दिया बैतुल हुजन, आकर के बताया जहरा लोगों ने बैतुल हुजन गिरा दिया है। कहा या अली कोई बात नहीं है, मैं अपने चचा हमजा की कब्र पे जाकर रो लाया जब तक चल सकती थी, जब तक जख्मी नहीं हुई थी। अली सुबह सवार करते थे दोनों बेटों को साथ और जाकर कब्रे हमजा पे ओहद में छोड़ आया करते थे। सुबह से लेकर शाम तक नबी की बेटी चचा की कब्र पे बैठकर रोती रहती थी। दो हस्तियां इस कायनात में ऐसी हैं कि जिनका अजीब दर्द है, एक नबी की बेटी और दूसरा उनका बेटा हुसैन। नबी की बेटी ने दर्द छुपाया अपना, यही वजह कि कभी अली को भी ना बताया कि अली मुझ पे क्या मुसीबत आई।
हर सांस के साथ इंसान की आह निकलती है। जब इंसान की पसली टूटी हुई हो, सांस लेना कितनी मुश्किल होता है। नबी की बेटी किस तरह छुपा के सांस लेती होगी कि कभी अली को एहसास नहीं होने दिया कि अली मैं जख्मी हूं। दूसरा जिस पे बहुत मुसीबतें आई है ना, वो हुसैन है। लेकिन हुसैन ने हर हर मरहला में अपनी तकलीफ का इजहार किया है। ये फर्क है मुसीबत हुसैन में और मुसीबत सैयदा में। हुसैन के लिए अली अकबर जब मैदान में जाते हैं तो दर्द का इजहार करते हैं, खुदाया तू गवार है, ये जो जा रहा है ना ये तेरे नबी का बहुत मुशाबे था। हम जब तेरे नबी की जियारत करना चाहते थे अली अकबर को देखा करते थे, जब अब्बास जा रहे थे तो कहते थे अंत साहेब लिवाही, अब्बास तू मेरा लमदार है, तेरे दम से मेरा लश्कर कायम है। और जब अब्बास घोड़े से गिर गए ना, खड़े हुए और फिर झुक करके एक जुमला कहा था, अब्बास अलान इन कसरत जाहरी, मेरी कमर टूट गई है अब्बास, मैं अकेला रह गया हूं अब्बास तेरे जाने से। हर एक पे कासिम जब जाने लगे, कासिम के गलों में बाजू डाल करके इतना रोए के गश खा करके गिर गए। कहा तू मेरे भाई की निशानी है, तू हसन का मुशाबे है, तू क्यों जा रहा है। लेकिन एक मरहला हुसैन की मुसीबत का वो है कि जिस पे न सिर्फ अपने बल्कि सब रोए हैं। मुख्तार के पास जब कातिलों को पकड़ कर लाया जाता था, हर एक से मुख्तार सवाल करता था। अबू खलीक से सवाल किया, तुमने करबला में क्या किया? कहा मैं बेलचादारों का सरदार था। कहा ये बताओ अबू खलीक, हम हुसैन की मुसीबत को सुन के रोते हैं, कहीं पर तुम भी रोए थे हुसैन पर? तुमने तो देखा है हुसैन की मुसीबतों को। अबू खलीक कहता है हाँ मुख्तार, एक मुसीबत पे सिर्फ मैं नहीं पूरा लश्कर शाम रो पड़ा था। कहा वो कौन सी मुसीबत है? कहा जब लाश अली असगर हुसैन के हाथों पे थी। हुसैन कभी आगे जाते थे, कभी वापस आ जाते थे। जानते हो इस मुसीबत को हुसैन खुद भी बर्दाश्त ना कर सके। अली असगर इस तरह ज़िबा हुए ना करबला में, इस तरह से कोई शहीद ज़िबा नहीं हुआ जैसे अली असगर ज़िबा हुए। ये तो आप सुनते हैं कि जब हुरमला से कहा था ना उमर अपने साथ ने, एक तो कलाम अल हुसैन, हुसैन के कलाम का जवाब दो। इसने तीन भाला तीर मारा था अली असगर को। ये अरब का सबसे बड़ा तीरंदाज था, खुद तीर बनाता था, एक नोक वाला तीर बनाता था, जहाँ लगता था वहाँ सुराख करता था। दूसरा ये तीन भाला तीर बनाता था, जहाँ पे लगता था ना वहाँ काट देता था। ऊंट को मारते थे, ऊंट गिर जाता था। इसने करबला में ये चार तीर मारे हैं। एक इसने यतीम हसन के गले में मारा है, दूसरा तीर ने इसने अब्बास की दाई आँख में मारा है, तीसरा तीर इसने हुसैन के सीना में मारा है, जिसे हुसैन ने आगे से निकालना चाहा, निकाल ना सके, जमीन के साथ टेक लगाकर हुसैन अपनी पुश से ये तीर निकाला था। चौथा तीर जानते हो कमा मारा था, अली असगर के गले पे मारा था। फक्काता अहु मिनल ओजन एलल ओजन व मिनल वरीद एलल वरीद, इस तीर ने अली असगर को दो जगह से काटा था, एक गले को काटा, दूसरा एक कान से लेकर दूसरे कान तक काटा। और ये हालत जब हुसैन ने देखी अली असगर की, बर्दाश्त न कर सके, जमीन पर बैठकर खुदा से कहा, खुदाया मेरा अली असगर मारा गया। खुदा ने आवाज दी, हुसैन मैंने अली असगर की प्यास का बंदोबस्त कर दिया है। ये जब हालत हुसैन ने देखी ना अली असगर की, सोचा के खैमों में ले जाऊं, लेकिन लाश अली असगर का ये हाल था कि बीबियां बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी, लिहाजा कभी आगे जाते थे, कभी वापस आ जाते थे। फिर क्या सोचा, लाश अली असगर को लाए, पुश्ते खैमा में तलवार से कब्र खोदी, अली असगर को दफन कर दिया। हुसैन आपका अरमान दिलों में रह गया, क्या अली असगर की लाश बच गई? ऐलान हुआ, एक सर नहीं मिल रहा। सिपाही आए, नेजों से तलाश करना शुरू किया, एक नेजा बुलंद हुआ, लाश अली असगर बुलंद हो गई।
وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّمُ انْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। खुदा बंदा सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद, हमारी इन इबादतों को मंजूर मकबूल फरमा, इस मजलिस को अपनी बारगाह में मंजूर मकबूल फरमा, बानियान की जुमला जहमतों को अपनी बारगाह में मंजूर मकबूल फरमा। खुदा बंदा मरहूमिन को खुसूसन मखतूम मरहूम राजू मरहूम को जवार मासूमिन में जगह अता फरमा, और जो बिरादरान मौजूद हैं इनको हिफ्ज़ सलामती और तौले उम्र अता फरमा, हाजरीन की जुमला हाजात को पूरा फरमा। बीबी पाक की बीमारी का वास्ता है, हाजरीन में से जो मरीज़ हैं, मुतालिकीन में से जो मरीज़ हैं, शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। बारेला हमारे मौलवा का के ज़ुहूर में ताजील फरमा, उनके कल्ब बारेला जिन बच्चों के पेपर हो रहे हैं उनको इम्तिहानों में कामयाबी व कामरानी अता फरमा, और ज़िंदगी में कामयाबियाँ अता फरमा। खुदावंदा हाज़रीन के मरहूमिन की मगफरत फरमा। बारेला ये जिक्र मुकद्दस जैसे जारी हो सारी, अता ज़ुहूर इमाम ज़मान इसी तरह जारी हो सारी रहे, बेफजल का व रहमत का या अरहमर रहीम।